الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا برادران ملت معزز سامعین اور ملت اسلامیہ کے نوجوانوں, ہم سب اس حقیقت سے بخوبی واقف ہیں کہ اس دنیا میں انسان کو زندگی گزارنے کے لیے باہم تعاون کی ضرورت ہے, ایک دوسرے کے ساتھ کی ضرورت ہے. تنہا انسان بہت سے معاملات میں کچھ نہیں کر سکتا, جب تک کہ کسی بھی معاملے میں اس کا ساتھ دینے والا کوئی نہ ہو. ہر مرحلے میں زندگی کے ہر موڑ پر کہیں نہ کہیں انسان کو کسی نہ کسی ساتھ کی ضرورت پڑتی ہے. اس سلسلے میں سب سے اہم کردار انسان کو اس کا دوست ادا کرتا ہے. انسان کے لیے زندگی گزارنے کے لیے اس دنیا میں کسی انسان کا دوست ہونا ضروری ہے. دوستی بہت اہمیت رکھتی ہے زندگی میں, اور دوستی کا انتخاب بہت اہمیت رکھتا ہے. اگر دوست اسے اچھا مل گیا تو زندگی کے اکثر مسائل اس کے بہت اچھے اور آسان ہو جاتے ہیں. دوست کا انتخاب اگر اس نے غلط انداز سے کر لیا تو پھر اس کے گمراہی کے راستے کھل جاتے ہیں. اسلام میں اس بات کی تاکید کی گئی ہے کہ آپ کو دوستی کی ضرورت ہے, دوست بناؤ, بلکہ دوستی کے لیے اہتمام کرو, یہاں تک کہ دوستی کے انتخاب کے لیے اللہ سے دعائیں مانگو. آپ کا دوست اچھا ہونا چاہیے. کہیں اسلام نے یہ نہیں منع نہیں کیا کہ آپ کسی کو دوست مت بناؤ, خود اپنی زندگی گزارو, بلکہ اسلام نے یہ کہا کہ دوست کی ضرورت پڑتی ہے. اور دوست انسان کے لیے دوستی ضروری ہے. بہت زندگی کے بہت سارے مشکل مسائل کے حل کے لیے ایک دوسرے کے تعاون کی ضرورت پڑتی ہے, اور اس میں دوست کا کردار بہت اہم ہوتا ہے. البتہ اسلام نے ایک معیار مقرر کیا کہ آپ دوست ایسے انسان کو بناؤ جس کی وجہ سے آپ کا ایمان تازہ رہے, اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ آپ کا تعلق باقی رہے بلکہ مضبوط ہوتا جائے. زندگی کے کسی مرحلے میں اگر ہمارا تعلق اللہ سے کمزور پڑتا ہے تو وہ دوست اسے مضبوط کرنے کی کوشش کرے. باہم تعاون ہی سے انسان ایک دوسرے کی خیرخواہی کر کے
आगे बढ़ सकते हैं और इसमें दोस्त बहुत अहम किरदार अदा कर सकता है। अल्लाह ताला ने एक मोमिन को दूसरे मोमिन का जिगरी दोस्त करार दिया, कहीं भाई करार दिया और कहीं दोस्त करार दिया कि एक मोमिन दूसरे मोमिन का सगा दोस्त है। والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض, एक मोमिन दूसरे मोमिन के सगे दोस्त होते हैं। क्यों? इसलिए कि वो जब एक दूसरे से मिलते हैं يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر, एक दूसरे को नेकियों का हुक्म देते हैं, बुराइयों से रोकते हैं, ويقيمون الصلاة, नमाज की ताकीद करते हैं, खुद नमाज पढ़ते हैं, दोस्त को साथ नमाज में नमाज के लिए लेकर चलते हैं, वयुतीउन अल्लाह व रसूला, अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की पाबंदी करते हैं। दोस्ती असल यह है, दोस्ती का मेयार यह है कि आप ऐसे इंसान को दोस्त बनाओ जो आपको आपके नमाज का पाबंद बनाए, आपको अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात का पाबंद बनाए, आपको दीनी अहकामात का पाबंद बनाए। आप अगर गलती करें तो उस गलती पर टोके, आपको नेकी का हुक्म दें। आज हमारे पास सगा दोस्त कौन है? आप किसे सगा दोस्त कहते हैं? उस इंसान को आप सगा दोस्त कहते हैं जो आपकी बुराइयों को छुपाता है। जिगरी दोस्त हमारी नजर में कौन है? वो इंसान जो हमको गलत करते हुए देखकर हमें पीठ थपथपाता है। करो, मैं किसी को नहीं बोलूंगा। इंसान की बहुत सारी गलतियों का राजदार खुद उसका दोस्त होता है। वालिदैन को नहीं मालूम होता, रिश्तेदारों को नहीं मालूम होता, उतनी बातें दोस्त को मालूम होती है। अगर उसका दोस्त अच्छा है तो फिर उसकी ताकीद नेकियों की तरफ कराएगा, और अगर बुरा है, इसीलिए कुरान करीम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप ऐसे लोगों के साथ उठिए बैठिए जो हमेशा अल्लाह को याद करने वाले हैं। वस्बिर नफ्सक मअल लदीन, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हुक्म दिया जा रहा है, दरअसल वो उम्मत मुस्लिमा को तालीम है। وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا, جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے پابند ہیں ان کو ساتھ رکھیے, اور ایسے کسی انسان کی بات مت مانیے جو اللہ کے احکامات کی کھلی خلاف ورزی کر رہا ہو, جس کی نظر میں دنیا سب کچھ ہو۔ بار بار اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ ہمارے پاس دوستی کا معیار وہ ہو جس کی وجہ سے ہم دین پر قائم رہ سکیں, دینی احکامات پر قائم رہ سکیں, اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی پابندی کر سکیں۔ اور کہا, قرآن کریم میں صاف طور پر یہ کہہ دیا گیا ہے کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ مت رہیے جن کے ساتھ بیٹھنے سے اللہ اور اس کے رسول کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ یعنی ہم ایسے لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے جہاں دین کے احکامات کی خلاف ورزی ہو رہی ہو, جہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا مذاق اڑایا جا رہا ہو, جہاں دینی احکامات کی خلاف ورزی کی جا رہی ہو۔ وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, جہاں دین کا مذاق ہو, جہاں دین کا انکار کیا جا رہا ہو, ان لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے منع کیا گیا ہے۔ ہمیں معیار سمجھ میں آیا کہ ہمارے پاس دین اصل معیار ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ ایک دوسرے کو دوست بناتے ہیں۔ ہمارے پاس دوستی کے بہت ساری بنیادیں ہوں گی, ٹھیک ہے۔ ان بنیادوں میں سب سے اولین اور سب سے پہلی جو بنیاد ہے وہ دین ہے۔ آپ اس کے ساتھ رہیں گے تو آپ کی نمازیں نہیں چھوٹیں گی,
और अगर छूटती हैं तो याद दिलाए, मैं उसे याद दिलाऊं, वो मुझे मुझे याद दिलाए। सहाबाए किराम आपस में मजबूत क्यों थे, वो गलतियों से बाज रहते क्यों थे, नेकियों के वो पाबंद क्यों थे? आप जानते हैं कुरान ने कहा वो एक दूसरे के हमदर्द थे, हमदर्दी बहुत हैसियत से करते थे, एक हमदर्दी मुश्किल वक्त में उनके काम आते थे, एक हमदर्दी उनको सही रास्ता बताते थे, एक हमदर्दी उनकी रहनुमाई करते थे, और एक हमदर्दी ये थी कि वो एक दूसरे के पास बैठकर ये कहते आओ थोड़ी देर हम मिलकर बैठेंगे और हम अपना ईमान ताज़ा करेंगे, तालो नजलिस बिना सा, दो थोड़ी देर बैठकर हम अपने ईमान को ताज़ा करेंगे। आप दोस्तों के साथ रहिए, उनके साथ दिल की बातें कहिए, आप उनके साथ दिल लगी कीजिए, दायरे की हद तक रहकर मजाक कीजिए, किसी को तकलीफ दिए बगैर, गीबत को जगह दिए बगैर, दीन के दायरे में रहकर आप उनके साथ खुल कर रहिए, अपने राज की बातें भी बताइए और उनसे रहनुमाई भी हासिल कीजिए, मगर ऐसे इंसान को दोस्त न बनाइए जिसकी वजह से हमारे दीन का नुकसान हो रहा हो। बार बार हमें इस बात की ताकीद की गई, कुरान और हदीस हम पढ़ने से इस बात का पता चलता है कि अगर हमने दोस्ती का इंतखाब अच्छा किया, बड़े फ़ायदे हैं दुनिया में भी आखिरत में भी, और अगर हमने दोस्त का इंतखाब अच्छा नहीं किया तो फिर यहाँ भी नुकसान और आखिरत का नुकसान तो है ही है। हल्के अहबाब का अच्छा होना ज़रूरी है। आप देखिए सहाबा किराम इस सिलसिले में बड़े फिक्रमंद रहते थे कि उनको अच्छा साथी मिले, और खुसूसन किसी नई जगह अगर चले जाएं, अजनबी मकाम पर चले जाएं, उनको इस बात की फिक्र रहती थी कि यहाँ मुझे अच्छा साथी कहाँ मिलेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हमेशा दुआएं मांगते थे। हजरत अलकमा रज़ी अल्लाह तआला के सिलसिले में लिखा है कि जब वो कूफा से रवाना हुए शाम के लिए, तो शाम पहुंचने से पहले अल्लाह ताला के दरबार में दुआ के लिए हाथ उठाया, अल्लाह से कहा कि अल्लाह मैं कूफा छोड़कर शाम जा रहा हूं, वो मकाम मेरे लिए अजनबी है, मैं वहां रहूंगा, अच्छे बुरे के सिलसिले में मुझे किसी रहनुमा, किसी रहबर, किसी अच्छे साथी और किसी अच्छे दोस्त की तलाश है, अल्लाह मुझे एक नेक दोस्त अता फरमा दे। दुआ देखिए, नए मकाम पर जा रहे हैं, नई बस्ती नए शहर को जा रहे हैं, और वहाँ जाकर ये दुआ मांग रहे हैं कि अल्लाह मुझे सबसे पहले यहाँ जिस चीज़ की ज़रूरत है, दरअसल वो मेरे अपने ईमान की हिफाजत की ज़रूरत है। अजनबी मकाम पर हमें किस चीज़ की फिक्र होती है, हमारे खाने का नज़्म क्या हो, हमारे रहने का नज़्म क्या हो, मेरे सामान की हिफाजत कैसे होगी, मेरे चीज़ों की हिफाजत कैसे होगी, मैं अपने तिजारत में या अपने काम में जिस काम के लिए आया हूँ उसमें कामयाब कैसे होऊंगा। उनके पास बुनियाद थी कि वो किसी भी अजनबी मकाम पर जाने से पहले ये सोचते थे वहाँ जाकर मैं अपने ईमान की कैसे हिफाजत कर सकता हूँ, उसके लिए मुझे अच्छे दोस्त की ज़रूरत है। चुनांचे हजरत अलकमा के सिलसिले में लिखा, उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाह मुझे एक नेक दोस्त अता फरमा। रिवायात में लिखा है कि जब वो कूफा पहुँचे, शाम पहुँचे, अल्लाह ने उनकी दोस्ती हजरत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला से करवाई, और हजरत अबू दर्दा ये वो सहाबी हैं जो अपनी इबादत में, अपने जुहद व वरा में और अपने तकवा में बहुत मशहूर सहाबी थे। अल्लाह ने उनको नेक दोस्त अता फरमाया। हमें भी चाहिए कि हम किसी को दोस्त बनाने से पहले हम अल्लाह से दुआ मांगे, अल्लाह मुझे नेक दोस्त अता फरमाओ। नेक दोस्त इंसान को इस दुनिया में फ़ायदा पहुंचाता है, और बुरा दोस्त, अगर उसे बुरा दोस्त मिल गया
उसके ईमान की हिफाजत, दीन पर कायम रहने की ज़मानत बहुत मुश्किल हो जाती है। अहद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बहुत सारे लोग जो दुश्मन इस्लाम थे, अल्लाह ने उनके दिल में बात डाली। बाज लोग मुसलमान भी हो गए, बाज इस्लाम के करीब हुए, मगर आप जानते हैं उनको इस्लाम पर कायम रहने या कबूल इस्लाम की तौफीक नसीब नहीं है। वजह क्या है? वजह यह है कि उनको जो दोस्त मिले थे वो अच्छे नहीं थे। आप 19वां पारा पढ़कर देखिए, उसमें एक किस्सा बयान किया गया है। किस्से में ये कहा गया है कि अहदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो शख्स इस्लाम से करीब था, इस्लाम के इंतहाई करीब पहुंच चुका था, मगर उसके सिलसिले में कुरान ने कहा जब ये क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में आएगा अफसोस करेगा। क्या अफसोस करेगा? अफसोस ये करेगा, मेरे सामने दुनिया में मोहम्मद जैसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चा दोस्त और सच्चा इंसान मौजूद था, और मेरे सामने मेरा एक दुनियादार दोस्त था, गलती से मैंने दुनियादार दोस्त की बात मान ली, उसके नतीजे में आज मैं जहन्नम जा रहा हूँ। वाकया ये है कि उकबा इब्ने अबी मुईत अबू जहल के दोस्तों में से एक दोस्त था, और अबू जहल हम सब जानते हैं इस्लाम का इंतहाई सख्त दुश्मन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी भर जिसने तकलीफ़ दी थी। उकबा बिन अबी मुईत का भी एक मुआशरे में एक मकाम था। एक मरतबा उसके घर दावत होने वाली थी, उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर कहा कि आप भी हमारे घर दावत में तशरीफ़ लाइए। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया दावत का क्या, वो तो होते रहेंगे, मुझे आपकी दावत में आकर कोई बहुत ज़्यादा खुशी होने वाली नहीं है। उसने कहा कि आपको खुश करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर आपने ईमान कबूल कर लिया इससे बड़ी खुशी की बात मेरे लिए कुछ नहीं हो सकती। उसने कहा तो क्या आप मेरी दावत पर भी तशरीफ़ लाएंगे? कहा कि हाँ, मैं खुशी में मैं आ सकता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात पर रिवायात में लिखा उस शख्स ने इस्लाम कबूल कर लिया या मुसलमान होने का उसने वादा किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके दरमियान जो गुफ्तगू हुई थी, वो जब अबू जहल को पता चली कि इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में अपनी नरमी का इजहार किया है, इस्लाम से मोहब्बत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमदर्दी का इजहार किया है, बड़ा गुस्सा आया। उसे बड़ा गुस्सा आया और उसने जाकर उकबा बिन अबी मुईत से कहा तुम गद्दार हो गए हो, तुमने ईमान कबूल कर लिया। उकबा बिन अबी मुईत अब शशोपंज में पड़ गया कि अब उसे करना क्या है। उसे समझ में नहीं आया कि अब करना क्या है। एक तरफ मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया वादा, तो दूसरी तरफ जिंदगी का सबसे बेहतरीन उसकी नज़र में उसका सगा दोस्त अबू जहल था। बेइख्तियार उसके दिल में ये आया कि मैं अपने दोस्त को राजी नाराज नहीं कर सकता। चुनांचे उसने कहा मैंने तो बस ऐसे ही कह दिया। उसने ईमान का जो दावा किया था, इस्लाम के सिलसिले में जो हमदर्दी जाहिर की थी, और वाकई उसके दिल में हमदर्दी पैदा हुई थी, दुश्मन इस्लाम अबू जहल ने जाकर जब उसे वरगलाया तो बिल्कुल उसने उसकी खिलाफ वर्जी नहीं की बल्कि रसूलुल्लाह की खिलाफ वर्जी की, और उसने कहा कि बस मैंने उनको खुश करने के लिए ऐसे ही कह दिया। अबू जहल ने कहा ना, मैं तो नहीं मानूंगा, तुम्हें सबूत देना पड़ेगा कि वाकई तुम्हारे दिल में अब इस्लाम नहीं है। क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा? अबू जहल ने कहा नऊज़ बिल्लाह, नऊज़ बिल्लाह,
अबू जहल ने कहा, मेरे सामने तुम्हें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम के चेहरे अनवर पर थूकना पड़ेगा। कितनी बड़ी बात, आदमी का दोस्त अगर नाकारा हो इंसान को कितना जलील करता है। देखिए कुरान ये कहता है, अब्बा बिन अबी मुईद गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पर नऊज़ु बिल्लाह थूक दिया, और जिस लम्हा उसने थूका उसी लम्हा उसे एहसास हो गया अब मैं सुकून से नहीं रह सकता। चुनांचे रिवायात में लिखा है कि एक जंग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त मुबारक से निकला हुआ एक तीर सिर्फ उसके जिस्म को खराश करते हुए निकला था और उसी से जख्मी होकर उसका इंतकाल हुआ, इस दुनिया से मरा। तो ये कहता था, जो मैं थूक रहा था आज उसका बदला मिला, मैं हलाक हो गया। उसी कुफ्र की हालत में वो इस दुनिया से रुखसत हुआ। कुरान करीम ये कहता है, ये शख्स कल क़यामत के दिन अपना कफे अफसोस मलेगा और वो कहेगा, या वैलता लैतनी लमत्तखिज़ फ़लानन खलीला। अपनी उंगलियां दांतों तले दबाकर और अपना ये हाथ दोनों दांतों के दरमियान दबाकर कफे अफसोस मलता रहेगा और वह कहेगा, या वैलता लैतनी लमत्तखिज़ फ़लानन खलीला, काश मैं फला शख्स को दोस्त न बनाया होता। इस्लाम वाज़ह होने के बावजूद, हक को कबूल करने के बावजूद मैं गुमराह हो गया। जन्नत के दरवाजे पर आकर मुझे लौटा दिया गया मेरे दोस्त के जरिए, वो दोस्त जिसे मैं सबसे अच्छा समझता था। लकद अवल्लनी यानी जिक्र बाद इजानी वकान शैतान लिल इंसान खजूला। शैतान ऐसे ही इंसानों को बहकाता है। अच्छा दोस्त बनाने की ज़रूरत है। अगर हम चाहते हैं कि हम अच्छे दोस्त बन हम अच्छे रहें, अल्लाह अच्छे दोस्तों का इंतखाब करवाता है, वो अल्लाह की तरफ से मदद होती है। और अगर हम चाहते ही नहीं हैं कि अच्छे दोस्त मिले, हम चाहते ही नहीं हैं कि हम राह रास्त पर रहें, तो अल्लाह शैतानों ही को हम पर मुसल्लत करता है। उमैया शान ज़िक्र रहमान नुकय्यिज़ लहू शैताना। जो नहीं चाहते कि वो जिक्र करते रहें, अल्लाह को याद करते रहें, जाहिर बात है शैतान उन पर आएगा। वक़य्यज़ना लहुम क़ुरना, ऐसे दोस्त उन पर मुसल्लत होंगे जो उनको बुरा करते हुए देखकर भी नज़रअंदाज करेंगे। दोस्त शराब पिएंगे, माँ बाप से वो दोस्त छुपाएंगे। दोस्त गलती करेंगे, कितने दोस्त हैं जिनको पता है कि आज उनका दोस्त शराब पी रहा है। अच्छा दोस्त उनकी नज़र में कौन, जो उस शराब की गलती को छुपा ले। बहुत सारे दोस्तों को पता है कि मोबाइल का गलत इस्तेमाल कर रहा है, फिर भी खामोश। वालिदैन से भी छुपाते हैं, दूसरे लोगों से भी छुपाते हैं, और ये समझते हैं ये मेरा सगा दोस्त है। जो दोस्त आपकी गलतियों को छुपाए, जो दोस्त आपकी गलतियों को नज़रअंदाज करे, और जो दोस्त गलती करने के बावजूद आपको कहे कि करो करो कोई बात नहीं, वो आपका दोस्त नहीं है, वो दुश्मन है आपका। वक़य्यज़ना लहुम क़ुरना फ़ज़य्यनु लहुम मा बैना अयदीहिम वमा ख़ल्फ़हुम फ़ज़य्यन लहुम अश्शैतानु आमालहुम। ये तो शैतान है, हम जिसे अच्छा समझते हैं वो शैतान है। वो दोस्ती की राह में आकर आपको तकलीफ पहुंचा रहा है, आपको राह रास्त से हटा रहा है। दोस्त तो वो है जो आपको अच्छे अंदाज से, सलीके से आपको नेकी पर कायम रखे, कहे ये अच्छा है ये काम करो, ये अच्छा नहीं है ये मत करो। हमारे अच्छे दोस्तों का इंतखाब
हमें बहुत आला मकाम पर ले जाएगा। हमारे बुरे दोस्तों का इंतखाब हमें इंतहाई जलील करेगा। बहुत सारे लोग मुआशरे में बड़े अच्छे होते हैं, नाम भी उनका अच्छा लगता है, मगर दोस्तों की गलत मजलिसें, दोस्तों की गलत मजलिसों की गलत बातें, गलत रवैये, गीबत, मुख्तलिफ़ किस्म के एक दूसरे पर बहतान तराशियाँ, इल्ज़ाम तराशियाँ, इन सब चीज़ों की वजह से उनकी आक़िबत बर्बाद हो जाती है। बहुत सारे लोग बेतकल्लुफ़ बैठते हैं, उस मजलिस में बेतकल्लुफ़ी की बहुत सारी बातें होती हैं जिसका कोई हासिल नहीं होता। एक दोस्त दूसरे दोस्त पर कीचड़ उछालता है, एक दोस्त किसी दूसरे इंसान पर कीचड़ उछालता है, हंसी मजाक और ठट्टे के लिए गलत वाक़यात बयान किए जाते हैं, दूसरों के सिलसिले में मौजू बनाकर उनके सिलसिले में गुफ्तगू होती है। चार आदमी बैठे हैं, किसी पांचवें का जिक्र करके बेबुनियाद बातें करते रहते हैं। इन किस्म की मजलिसें हमें किसी किस्म का फ़ायदा नहीं देती, यहाँ तक के उल्टा हमें नुकसान होगा। आप जानते हैं जब क़यामत के दिन जन्नत व जहन्नम का फ़ैसला हो जाएगा, उसमें से कुछ लोग जहन्नम में नज़र आएंगे, जहन्नमी उनको देखकर ताज्जुब करेंगे, अरे क्या बात है, लगता नहीं था दुनिया में कि आप भी जहन्नम आएंगे, लगता नहीं था कि आप भी जहन्नम आएंगे, क्या वजह है। मा सलककुम फी सकर, किस चीज ने तुम्हें जहन्नम में लाकर डाल दिया। वो दो तीन चीजें गिनवाएंगे, वो कहेंगे हम नमाज में सुस्त थे, लम नकु मिनल मुसल्लीन, पैसा हमारे पास था हमने किसी से हमदर्दी नहीं की, वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन। तीसरी बात जो बताएंगे, वो कहेंगे हमारे दोस्त दुनिया में अच्छे नहीं थे, वकुन्ना नखुज़ु माल खाइज़ीन, हम दुनिया में बेकार लोगों के साथ बैठते थे, गली के नुक्कड़ों पर, बाजारों में, कहीं हमारे खास खास अड्डों पर, किसी खास मजलिस पर, जहां बैठने से, घंटों बैठने से कोई फायदा नहीं था सिवाय गीबत के, बुराइयों के, इल्ज़ाम और बहतान तराशियों के, कुछ नहीं था। वकुन्ना नखूज़ु माल खाइज़ीन, और हमें आखिरत का भी यकीन नहीं था कि हमें आकर जवाब देना है। हत्ता तानल यकीन, यहाँ तक कि मौत आई और उसके बाद जो फैसला हुआ हमारे लिए जहन्नम का फैसला हुआ। बुरा दोस्त इंसान को जहन्नम ले जाता है, इसलिए हम कोशिश करें कि हम अच्छे दोस्त बनाएं, जिन दोस्तों से हमारा ईमान महफूज रहे, हमारा ईमान ताज़ा रहे, अहकामात इलाहिया पर हम पाबंदी के साथ अमल कर सकें। अच्छा दोस्त हमें दुनिया में भी फ़ायदा पहुंचाता है, हमें राह रास्त पर कायम रखता है, आखिरत में तो बहरहाल हमारे लिए ये दोस्त नियामत साबित होंगे। दीन की बुनियाद पर की गई दोस्ती अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में बहुत महबूब होती है। नेक दोस्ती का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि कितना भी बुरा इंसान क्यों ना हो, वो नेक बन जाता है। नेक दोस्ती का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है, आदमी के अंदर जैसे बुरा इंसान को दोस्त बनाने से आदमी कितना ही अच्छा क्यों ना हो जाए, वो बुरा बन जाता है, इसी तरीके से नेक इंसान को दोस्त बनाने से सामने वाला चाहे कितना भी बुरा क्यों ना हो, अल्लाह उसके दिल में हिदायत डाल देते हैं। आप जानते हैं कितने ऐसे दुश्मनाने इस्लाम थे जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को देखकर नऊज़ु बिल्लाह नफरत होती थी, दिल में इंतकाम का जज्बा पैदा होता था, बल्कि बास तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल के इरादे से निकल चुके थे, मगर सहाबा की दोस्ती उनको नसीब हुई, नूरानी माहौल नसीब हुआ, अच्छा हल्का अहबाब नसीब हुआ,
क्या फ़र्क पड़ा, जिंदगियां बदल गई। आप जानते हैं सुमामा बिन असाल कौम के सरदार थे, मुआशरे में उनका एक मकाम था। मुसैलमा बिन कज़्ज़ाब के वरगलाने पर एक मरतबा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के इरादे से मदीने मुनव्वरा तशरीफ़ लाए। कत्ल के इरादे से आगे बढ़ रहे थे, सहाबा ने उनको पकड़ लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बहैसियत कैदी पेश किए गए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुछ नहीं किया, उनके साथ सवालों जवाब नहीं किया। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इनको ले जाओ मस्जिद नबवी के एक सुतून से इनको बांध दो। ले जाया गया मस्जिद नबवी के एक सुतून से, उनको रस्सियों से बांध दिया गया और छोड़ दिया गया। आपने सहाबा को कोई ताकीद नहीं की, उनसे कुछ नहीं कहा, बस खामोश रह गए। मस्जिद नबवी में वो बंधे पड़े थे। आप जानते हैं मस्जिद नबवी दीन का मरकज़ कहलाता था, वहाँ फैसले होते थे, वहाँ माले गनीमत जमा होता था, वहाँ माले ज़कात आता था, वहाँ से तकसीम होते थे, लोग आकर मसले मसाइल वहीं से पूछते थे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़्यादातर वक्त मस्जिद नबवी में गुजरता था। सहाबा किराम मस्जिद नबवी आते जाते रहते थे और वहीं अस्हाबे सुफ़ा भी सुफ़े के चबूतरे पर पढ़ते थे, दीन की तालीमात सीखते थे। मस्जिद नबवी में नमाज के अलावा औकात में भी सहाबा का आना जाना रहता था। सुमामा बिन असाल जो कैदी थे वो बंधे हुए थे, वो देखते थे कि कोई भी शख्स मस्जिद में आता, चाहे अजनबी हो चाहे मुसाफिर हो, लोग एक दूसरे से हमदर्दी के साथ मिलते थे, पहचाने न पहचाने सलाम करते थे। कोई भूखा है, दूसरा इंसान उसके खिलाने की फिक्र करता था। कोई ज़रूरतमंद है, उसकी ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश की जाती। नमाजों के अवकात में सब एक दूसरे से मुत्तफिक होकर सफ़ों में सफ़ बांध कर खड़े होते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात को तवज्जो से सुनते थे। 3 दिन तक ये मंजर सुमामा बिन असाल ने देखा। सहाबा के अखलाक देखे, सहाबा के किरदार देखे और सहाबा का वो नूरानी माहौल देखा। 3 दिन के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं फरमाया। आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि जाओ इसकी रस्सियां खोल दो और इससे कहो कि ये आज़ाद है, अब जाए यहाँ से, इसकी सज़ा मुकम्मल। रिवायात में लिखा है सुमामा बिन असाल रस्सियां खुलने के बाद मदीने से बाहर तशरीफ़ ले गए, किसी मकाम पर गुस्ल किया, फिर वापस तशरीफ़ लाए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर इस्लाम कबूल किया। फिर उसके बाद जब उनसे इस्तफसार किया गया तो उन्होंने यही कहा, इस माहौल ने मुझे मेरे जहन में जितनी नफरतें थी सब खत्म कर दी। दिल में नफरत थी इस्लाम से, दिल में नफरत थी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। इंसान को अगर माहौल अच्छा मिल गया, रुफका अच्छे मिल गए, साथी अच्छे मिल गए, इस दिल को बदलने में देर नहीं लगती। आप जानते हैं अबू जहल इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन था, उन्हीं का बेटे इकरमा, उनके दिल में भी नफरत थी, उनके दिल में भी बोझ था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन से दुश्मनी थी। यहाँ तक कि मक्का फतह हुआ, मक्का जब फतह हुआ तो बहुत सारे लोग मक्का मुकर्रमा छोड़कर भाग निकले, ये सोचकर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब बदला लेंगे, या ये सोचकर कि मैं रसूलुल्लाह को क्या मुंह दिखाऊं। बाज लोग शर्मिंदगी से, बाज लोग डर कर, बाज बगैर किसी वजह के निकल खड़े हुए। इकरमा ये भी यमन की तरफ निकल खड़े हुए, इनकी बीवी मुसलमान हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह इकरमा जो अबू जहल के बेटे हैं वो मेरे शौहर हैं, आपकी फतह की खुशखबरी सुनकर भाग निकले हैं, खुदा के लिए आप अमन दीजिए, उनकी जान के अमन दीजिए।
वो आएंगे आपके पास तो आप उनके कत्ल का जो फरमान है उसे निकाल दीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है, तुम्हारी दरख्वास्त मंजूर, इकरमा को बुलाओ, मैं उन्हें कोई सजा नहीं दूंगा। इकरमा के पास ये गई, उनको लेकर आई, जब उनसे कहा गया क्या पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी गलती मुआफ़ कर दी है, आपके कत्ल का परवाना वापस ले लिया गया है, अब आपकी जान की अमान है, तो वापस तशरीफ़ लाए। इस नूरानी माहौल को देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नरम बर्ताव को देखकर इस कदर मुतासिर हुए कि मुसलमान भी हुए और मुसलमानों के उस अखलाक से मुतासिर भी हुए। अच्छा माहौल मिलने की ज़रूरत है, अच्छा माहौल थोड़ी देर के लिए भी अगर मिल जाए इंसान को उसकी ज़िंदगियां बदल देगा। इसलिए हमें माहौल अच्छा बनाने की ज़रूरत है, हमारे घर का माहौल, हमारे महल्ले का माहौल, हमारे दोस्तों का इंतखाब, ये सब बहुत अच्छा होना चाहिए। अगर अच्छा हुआ तो फिर इंशाअल्लाह हमारी दोस्तियां कामयाब। आप रहिए, आप दोस्त बनाइए, इस्लाम ने मना नहीं किया है। दोस्ती की बुनियाद दीन हो, अखलाक हो, किरदार हो। आप मैं कैसा हूँ जानने के लिए मेरे दोस्तों को देखिए। अगर मैं अच्छे लोगों के साथ उठता बैठता हूँ तो समझो मैं भी अच्छा हूँ। आप अच्छे दोस्तों के साथ हैं तो हम यकीन करेंगे आप भी अच्छे हैं। आपके दोस्त अहबाब अच्छे नहीं हैं तो आप अपने को कुछ भी कह लीजिए, मैं अच्छा हूँ, वो ख़राब है, नहीं, यकीनन हमारा हलका अच्छा होना चाहिए। अगर अच्छा है तो फिर हम यहाँ भी अच्छे रहेंगे। क़यामत के दिन जब ये अच्छे दोस्त अल्लाह के पास हाजिर होंगे, अल्लाह फरमाते हैं उस दिन आप जानते हैं अल्लाह खिल्लाव यौमैज़िन बाउदुहुम लिबाउ अदुवुन इल्लल मुत्तकू। उस दिन सारे दोस्त एक दूसरे से जुदा रहेंगे। दुनिया में जो सगे दोस्त थे, जो वक्त पर काम आते थे हमारी नज़र में, जो मुश्किल में साथ देते थे हमारी नज़र में, वो सब वहाँ अलग अलग रहेंगे, छुपते फिरेंगे, सिवाय मुत्तकीन के, जिनकी दोस्ती की बुनियाद तकवा, दीन, अखलाक और किरदार हो, वो वहाँ भी साथ रहेंगे। कैसे साथ आप जानते हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सात किस्म के लोग ऐसे हैं जिनको अल्लाह अपने अर्श के साये के नीचे जगह देंगे। उन सात में से एक किस्म वो है जिन्होंने दोस्ती सिर्फ दीन की बुनियाद, अल्लाह के लिए दोस्ती, अल्लाह के लिए दुश्मनी। दो दोस्त हैं, एक दोस्त नमाज की ताकीद कर रहा है, दूसरा बात दोस्त सुन नहीं रहा है, वो दोस्त उसकी बात न मानने की वजह से दोस्ती छोड़ देता है। नमाज की बुनियाद पर दोस्ती, दीन की बुनियाद पर दोस्ती, अखलाक की बुनियाद पर दोस्ती, किरदार और अच्छाई की बुनियाद पर दोस्ती, हमारी दोस्ती अगर इन बुनियादों पर हो तो फिर दुश्मनी अच्छी चीज़ नहीं है। किसी से बुरा किसी के साथ दूर होना अच्छी चीज़ नहीं है, मगर हम ये सोच कर कि इसके साथ रहेंगे मेरी नमाज जाएगी, इसके साथ रहेंगे मेरे अखलाक ख़राब होंगे, इसके साथ रहेंगे मेरा किरदार ख़राब होगा, तो फिर ऐसा जुदा होना बेहतर है। तहाब्बा फिल्लाह वतबाग़ा फिल्लाह, हमारी दोस्ती और हमारी दुश्मनी दीन की बुनियाद पर हो। अल्लाह ऐसे लोगों को अपने अर्श के साये के नीचे जगह देंगे। और इससे बड़ी खुशखबरी आपको सुनाऊं, फरमाया क़यामत के दिन अल्लाह ऐलान फरमाएंगे क्या, मेरे जलाल की कसम, मेरे उलुवे शान की कसम, फरिश्तों कहाँ हैं वो दो दोस्त जो दीन की बुनियाद पर दुनिया में दोस्ती कायम किए हुए थे, बुलाओ
उनके लिए हमने नूर के मिंबर तैयार कर रखे। नूर के मिंबर, कितनी खुशखबरी और कितनी बड़ी बशारत सुनाई गई है। जन्नत, जन्नत की नेमतें, मुश्किल मौके पर अर्श इलाही का साया और जन्नत में नूर के मिंबर, ये सब वो खुशखबरियां हैं जो सिर्फ़ खालिस दीन की बुनियाद पर, दोस्ती पर बयान की गई हैं। इसलिए आज के इस माहौल में हमें अगर सीधी डगर और सीधी राह पर चलना है, अच्छे दोस्तों का इंतखाब कीजिए। वालिदैन भी अपने बच्चों पर नज़र रखें, वो किन के साथ उठता बैठता है, किन के साथ चलता फिरता है, बातचीत का क्या अंदाज़ है, उसके अखलाक कैसे हैं, किरदार कैसे हैं। अगर आपको लगे कि ये बिगड़ रहा है, उसको उस मजलिस, उस महफिल और उन दोस्तों से हटा दीजिए। और ख़ुद हम सब होशियार हैं, अक्लमंद हैं, हम जानते हैं कि किन से हमारे दीन का फ़ायदा है, किन से दुनिया का फ़ायदा है। दीन के साथ दुनिया का फ़ायदा है, खुशी की बात है। दुनिया के साथ दीन का नुकसान हो रहा है, गलत। आप ऐसे दोस्तों को छोड़ दीजिए। अल्लाह हम सबको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अच्छे दोस्तों का इंतखाब करने की तौफीक अता फरमाए, और इस दोस्ती की जो खुशखबरियाँ हैं अल्लाह उन सबको हमें नसीब करे। वाखिर दावाना।